नमस्ते दोस्तों। आज हम बात करते हैं वत्स का पहले सिरप के बारे में। यह सिरप बलगम वाली खांसी में राहत देता है। यह नाक, श्वास नली और फेफड़ों में जमा बलगम को पतला करता है, जिससे उसे निकालना आसान हो जाता है। यह सिरप नाक बहने, छींकने, खुजली और आंखों से पानी आने वाली एलर्जी की समस्या में भी राहत देता है। इसमें मुख्यतः 3 साल्ट होते हैं: लीवोसल्फिटामोल सल्फेट 1 mg, एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg, गुआफेंसिन 50 mg। वत्स का पहले सिरप ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, पल्मोनरी डिसऑर्डर में होने वाली बलगम वाली खांसी को कम करता है। सांस लेने में आसानी होती है क्योंकि यह वायु मार्ग को चौड़ा करता है और बलगम को साफ करता है। वत्स का पहले सिरप खांसी, छाती में जमाव, गले में खराश, फेफड़ों की सूजन जैसी समस्याओं में उपयोगी है। 2 साल से 5 साल तक के बच्चों के लिए 2.5 ml दिन में 2 से 3 बार। 6 साल से 11 साल तक के बच्चों के लिए 5 ml दिन में 2 से 3 बार। 12 साल से ऊपर के व्यक्तियों के लिए 5 ml से 10 ml दिन में 2 से 3 बार। धन्यवाद।